रेडी। नहीं प्याले हैं बनाऊँ? जी जी प्याले। सूप यखनी है। रेडी है, बस इधर ही रखेंगे इधर। लोकेशन बताइएगा, लोकेशन बताइएगा। जिना चौक गौरनारी होटल के पास। तो क्या रेट है, कितने वाले? चिकन में 70 रुपये का है, अंडा चिकन जो फुल होता है वो 100 रुपये का है। दोनों यखनी और दोनों का सेम एक रेट है। वो सूप का सेम है, पार्सल में भी सेम है। सूप है अंडे वाले डबल कार्ड ज़्यादा ही फिर खुल जाएगा वो। हाँ अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे आप जानते हैं उमर सईद मुगल, तो इस टाइम हम लोग आए हुए थे सूप पीने के लिए। तो माशाल्लाह इनका सूप बहुत अच्छा है और बहुत मज़ा आया हमें सूप पी कर। तो इंशाल्लाह आपको इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियो बना के दिखाते रहेंगे। आप प्लीज़ लाइक
नीचे रख लें साथ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसे आप जानते हैं उमर सईद मुगल, तो इस टाइम हम लोग आए हुए थे सूप पीने के लिए। तो माशाल्लाह इनका सूप बहुत अच्छा है और बहुत मज़ा आया हमें सूप पी कर। तो इंशाल्लाह आपको इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियो बना के दिखाते रहेंगे। आप प्लीज़ लाइक रेडी है, बस इधर ही रखें इधर।